अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर ले। उसके लिए इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और इस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। इससे होगा कि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जब भी मिल जाएंगे और आप उस वीडियो को देख पाओगे। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू टेक गुरुजी। आज मैं आपको सामने लाया हूँ एक स्मार्ट वॉच की अनबॉक्सिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। आप इसके कुछ कंटेंट देख सकते हो। अब इस सील को मैं ऑन करता हूँ। सील ऑन करने के बाद आपको एक छोटी सील और मिलती है पैकेट, आपको इसको भी ऑन कर लेना है। करने के बाद आपको साइड में 2 टेप और मिलेंगी, उसको भी हटा लेना है। इसको भी हटाने के बाद आपके सामने है एक स्मार्ट वॉच। आप देख सकते हो इसको। इसके साथ मिलती है आपको USB केबल और एक क्विक स्टार्ट गाइड। ये पूरा क्विक स्टार्ट गाइड चाइनीज भाषा में लिखा हुआ है। हम बाकी कंटेंट इसके साइड में रखते हैं और वॉच को देखते हैं। मैं इसको निकाल लेता हूँ। आप देख सकते हो वॉच को। बहुत ही ज्यादा मेटल की बनी हुई है ये डायल इसका। ये स्पीकर है इसका। अभी ये स्टार्ट नहीं होगी क्योंकि इसमें बैटरी नहीं है, बैटरी डाउन है इसकी। आप देख सकते हो इसकी बैटरी। यहाँ पे सिम और यहाँ पे आपकी मेमोरी कार्ड देख सकते हो आप। मैंने मेमोरी कार्ड लगा दी और सिम लगा दी है और अब बैटरी मैंने लगा दी है और मैंने इसका, आप देख सकते हो ऐसे चार्जिंग हो रही है। ये इसका होम बटन है। आप देख सकते हो आपके सामने वॉच पूरी आ चुकी है, एकदम एंड्रॉइड की तरह। ये